अरे ओ विधायक जी, ये सड़क है या कीचड़ का तालाब? जल्दी आजा, आज बहुत हो गया। आज विधायक से लफड़ा करना है, सड़क नहीं। जल्दी आजा भाई, आज हिसाब बराबर करना है। अरे ओ विधायक, बाहर निकल, आज सड़क का हिसाब यही बराबर होगा। अरे ओ विधायक, आज के आज सड़क ठीक करवा। अगर आज फैसला नहीं हुआ ना तो बहुत बुरा होगा। अरे बेटा था, मुझे छोड़ दो बेटा, मुझे छोड़ दो, मैं पक्का वादा करता हूँ सड़क ठीक करवा दूंगा। ठीक है विधायक जी, हम आपकी उम्र का लिहाज कर इस बार आपको छोड़ रहे हैं, लेकिन वादा निभाना होगा। दोस्तों देखो, हम आपके लिए कितना कुछ कर रहे हैं और आप एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सकते क्या? प्लीज कर दो यार।